can't get better. I mean, seventh year, and we are doing every year better than before. And not only in terms of the audience coming in, but in terms of the charity that we are doing. So the amount keeps on increasing year by year. The facilities keep on increasing year on year. And inshallah, we'll be doing more and more every year. This year we have people we've shortlisted where are the charity from the Sangeetam Charitable Trust is going to go. So please tell us about that. I'm sure they would be elated that, the concert by the industry and for the music industry is actually fruitful. It's reaching out somewhere. Yeah, absolutely. In the sense, basically, I always look at it this way, that it is the musicians who are coming, performing, helping us to raise funds, and in turn, they are doing all this also because it is for their own fraternity. We are perhaps the only NGO that is doing all these activities for the music industry. The music industry is always doing for all other causes, like your cancer and your war widows and the police. So musicians are the people who are always going out of their way. They come, they perform and raise money, but nobody does it for them. So, we've taken this initiative to do something for them. They give us so much pleasure that I think we owe it to them now. So we have Vanraj Bhatia that we've shortlisted this year. Yes, so there is Mr. Vanraj Bhatia, then there is Mr. Santosh Anand, who wrote the song Ek Pyar Ka Nagma Hai. He's also ailing, he is not very healthy. And we would certainly like to honor, these kind of people. Besides, of course, that everyone else who's been connected to the fraternity. Sort of, there's so many people coming, such maestros from the industry who actually coming forward. I mean, we have great singers performing. We have Javed Saab coming. So how is the response? I mean, how is the industry responding to your initiative? Because single-handedly doing it, it's not easy. So how has the response been from the industry, by and large? The response has been absolutely thrilling because I have never had to ask anybody twice. It's always been like one call and I get a response saying, okay, fine, we are on board. And I think that is one of the most satisfying things that takes a lot of burden off me, actually, if you really see. It's not so much burden. And, one side of the entire show, and that is the performance, that is all taken care of straight away by them. I don't have to do anything, honestly. So what are the highlights today? We have Urban Jogi band. Oh yeah, we have just curated a new band called Urban Jogi, and we have some of the finest musicians of this city and India who are playing. They play for Bollywood, they have played across board for international platforms and on Indian reality shows. You name it and they've been there. They have performed with the who's who of this world. And this is a new concept in the sense that we work backwards. What the people want, what the client wants to do, is what we do for them. But what the speciality of this particular band is that we do this entire thing in a very seamless manner. So once we are told that, we need, this genre, we need Bollywood, we need rock, then we said fine, and we do it we fuse the entire thing very, very seamlessly. So I guess that is the beauty of the whole thing. And then you don't have to do anything, when you get brilliant musicians, you just put them together and they do their bit. Yeah, they are so fantastic. I have no one to really even tell them anything. Honestly. Can think of an incident where somebody from the industry has called you and said, Saurabh, I want to be a part of this and, I want to join you for this initiative where you were really overwhelmed and you felt that, there are people, like-minded people. Oh yeah, most definitely. Alka ji has told me, Bapida has told me, they called me and said, okay, we'd like to come on board and, we are always there for you. Sonu has always been, one phone call away is what he says. And then, Shan, Ankit, Babul Supriyo, Papon, Anup ji, Talat ji, who am I missing? Hari ji, they're just a phone call away. They've never said no. Forget about no. They've been more than happy to say, okay, we are on board and what more can we do for you? So they're the impromptu performances when they come and see the show? Absolutely. You see, the beauty of this entire concert, if you really see, is the atmosphere is really a lot of bone hammy. People want to come here, people want to perform, and they can perform whatever they want. We never tell them you perform this or that or ye gaana gaana hai, wo gaana, kuch bhi nahi. You come here and you sing your heart out, you sing whatever you want. Because as I said, they are so brilliant. Whatever they do, they'll do the best. Thank you. Sir,
ये प्रकाश जावड़ेकर यूनियन मिनिस्टर फॉर ब्रॉडकास्टिंग, उन्होंने सेलेक्ट किया अमिताभ बच्चन को दादा साहब फाल्के अवार्ड देने के लिए। सो इस पे आपके क्या है? इसको कुछ कहना ही नहीं, अमिताभ बच्चन को देंगे तो किसको देंगे? आई मीन ही शुड गेट एवरी पॉसिबल एंड कंसीवेबल अवार्ड दैट देयर इज, एंड ही इज गेटिंग एंड ही विल कंटिन्यू गेटिंग। थैंक यू। थैंक यू। To say what is the USP, you can look around and see what is the USP, you can feel the change, you can see the kind of dynamics that are here right now, the energy that is there. When you look at them, you know what kind of music they represent, and each one of them is a maestro in his own right. So we have Shahzad here, who is an amazing singer. Today he's going to be singing some Bollywood mashup. We had Fakiraji, he is the part of this Rajasthani trio that we have, which is a part of our band. We have Parasna ji, who is a great flautist. We have Jitu Shankar ji, again a maestro at tabla. We have Kheta Khan ji, and we have Jakir bhai, and they are all amazing singers. So this is like a band with 1.5 hour performance or 2 hours? No, they can go on for 6 hours also. You have to stop them. And so we have musical instruments, or just vocals? I mean, how is the... There is a segment which has got instrumental, there is a segment which has got folk, there is a segment that's got Bollywood, and so much more. In future, I mean, you can expect the most unexpected. Jitu ji, aap se puchhenge, your band aaj hai, kya kehna chahenge, you know, Sangeetam Charitable एक्चुअली ये बैंड नहीं, ये सबका सोल है, सबकी आत्मा है जो इस अरबन जोगी में आके बस गई है। और सौरभ जी ने बहुत ही कमाल काम किया है इस बैंड को क्यूरेट करने में, एंड ही इज़ डन अ फैंटाबुलस जॉब। पारस जी हैं, जाकिर जी हैं, खेता हैं, जाकिर हैं, और दीपाली भी हैं। तो हम सब लोगों ने, इसकी USP ये रहेगी कि डिफरेंट जोन के जो गाने हैं, म्यूज़िक है, फिर वेस्टर्न है, फोक है, इंस्ट्रूमेंटल है, बॉलीवुड है, बहुत से सेगमेंट जो समझते नहीं है वो, उसका मज़ा है। तो कोशिश करेंगे कि हम लोग नई हैं, और पारस नई इतने सुरीले इंसान कि वो कमाल फ्लूट बजाते हैं, और वो गाते भी बहुत कमाल है। खेता बहुत कमाल गाते हैं, ये कमाल खड़ताल बजाते हैं, ये कमाल ऊपर का सुर का सा लगाते हैं। शहजाद भी हैं, ये भी कमाल गाते हैं, इनको सुर क्षेत्र में और बहुत से चैनल में देखा है। दीपाली हैं वो। तो हमारा ये USP जो है वो एक कॉम्बिनेशन है जो अच्छी चीज़ों को एक साथ लाके इस गुलदस्ते में हमने परोसा है। तो ये है, तो मैं चाहता हूँ कि पारस भी बोलें कुछ। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से सौरभ जी को के बिग थैंक्स के उन्होंने हम सबको जोड़ा इस अरबन जोगी के बैंड के नाम से। एंड सारे के सारे बहुत ही कमाल के आर्टिस्ट हैं। जीतू जी बहुत सीनियर है, एंड खेता भाई, एवरीबडी, जाकिर जी एंड फकीरा जी एंड शहजाद। सो ये जो कॉन्सेप्ट है, इट्स वेरी यूनिक कॉन्सेप्ट विच हैज़ क्लासिकल फ्यूजन फोक, राजस्थानी फोक एज यू कैन से, एंड वी ऑल्सो परफॉर्म इन कर्नाटिक, विच इज़ टुडे वी आर नॉट परफॉर्मिंग, बट टुडे वी आर परफॉर्मिंग वेरी स्मॉल सेगमेंट। बट वैसे जो इसका पूरा जो एक हमने जो एक पूरा प्रॉपर बनाया है, खाका जो बनाया है पूरे बैंड का, विच इज़ इट गॉट सो मैनी डिफरेंट वराइटीज़ ऑफ म्यूज़िक। सो दिस इज़ द यूनिकनेस, एंड दिस यूनिक कॉन्सेप्ट हैज़ टू कम आउट ऑन यूनिक डे एंड यूनिक स्पेशल डे। सो आज जो इतना बड़ा काम जो रहमत के नाम से सौरभ जी करते आ रहे हैं, विच इज़ सो इनक्रेडिबल, वी ऑल रियली अप्रिशिएट एंड लव हिम अ लॉट अबाउट दैट। सो एंड वी आर ऑल्सो बींग अ पार्ट ऑफ दिस, सो इट्स रियली ग्रेट फॉर अस। थैंक यू। सबसे पहले तो मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, शुक्रगुजार हूँ कि इस बहुत ही खूबसूरत सेट में मुझे हिस्सा बनाया सौरभ सर का, बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मेरा एक ख्वाब था कि जीतू सर और पारस सर के साथ मैं अपने
गाने को थोड़ा सा पेश करूं और मुझे इस बात की बड़ी खुशी है, बहुत लेजेंड आर्टिस्टों के साथ मुझे मौका मिल रहा है, इसमें बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये है तो ज़ाहरी तौर पे हर एक आर्टिस्ट अपने आप में हाईलाइट होगा पीछे। और खेता सर हैं, सर हैं, बहुत कमाल आर्टिस्ट हैं जी। मैं मजबूर क्या कीजे रासना रहना दूर क्या कीजे दिल कह रहा उसे मुकम्मल कर दिया वो जो अधूरी सी याद बाकी है। इसमें चैरिटी ही जाती है, हम लोग इसको जो करते हैं प्रोग्राम को उसका मकसद एक ही है कि इसमें पैसा इकट्ठा करें और जो ज़रूरतमंद हैं, जिन्हें ज़रूरत है इस वक्त पैसे की हमारे कलाकारों को, उनको हम दें। ये हम हर साल कर रहे हैं, 7 साल हो गए करते हुए। और आपको एक बहुत अच्छी बात बताऊं कि जितने भी सिंगर्स हैं वो सब कहते हैं हमको गाना, हमको चुनना पड़ता है कि हम इस साल किसको रखें। इस साल हमने 3 सिंगर्स रखे हैं, हमारे पास शान है, हमारे पास अंकित तिवारी है, पॉपोन है, और सभी गाना चाहते थे। मैं भी गाना चाहता था, मतलब हरिहरन भी गाना चाहते थे, सोनू निगम गाना चाहते थे, लेकिन अब सबको रखेंगे तो सब गा भी नहीं सकते, इनफ टाइम नहीं मिलेगा सबको। तो हम हर साल 3-4 आर्टिस्ट चुनते हैं जो हमारे सपोर्टर हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारी फैमिली हैं। तो इस बार ये 3 कलाकार पेश हो रहे हैं। इसमें जो पैसा इकट्ठा होने वाला है उसमें हम कुछ तो लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़ देते हैं, कुछ लोगों को कैश पैसे देते हैं, जैसे वनराज भाटिया जी को हमें पता लगा कि तकलीफ़ है, पैसे की ज़रूरत है, उनके लिए भी इस बार किया जा रहा है और भी लोगों के लिए किया जा रहा है। तो ये चीज़ होती रहेगी, चलती रहेगी, और वो इसलिए चलती रहेगी कि सौरभ दफरी जी जो हैं वो दिलो जान से इस काम को चाहते हैं कि ये काम होना ही चाहिए। तो सौरभ दफरी जी को मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कि वो कितनी मेहनत से, कितनी शिद्दत इस काम को करते हैं, और हम लोग सब उनके साथ हैं। जब उन्हें ज़रूरत होगी हम कभी सिपाही की तरह खड़े हो जाएंगे, कभी सिंगर की तरह खड़े हो जाएंगे, जैसे वो चाहेंगे हम आ जाएंगे। ये जो फोक म्यूजिक है ये क्लासिकल म्यूजिक का जन्मदाता है। तो फोक म्यूजिक पहले है, उसके बाद क्लासिकल म्यूजिक आता है, फिर क्लासिकल म्यूजिक में विद्या है, लेकिन फोक म्यूजिक एक नेचुरल म्यूजिक है, वहीं से सारे म्यूजिक शुरू हुए हैं। तो हमें बहुत खुशी है, हमारे मुंबई में एक बहुत मशहूर रेस्टोरेंट है अर्बन तड़का, जो बहुत चलता है, तो ये एक नया तड़का है, इसका नाम है अर्बन जोगी, और ये हीरो बैठे हुए अर्बन जोगी के हमारे साथ। अब ये सब कीरा जी जो है हद करेंगे, कमाल करेंगे, आप देखिएगा क्या ये लोग गाते हैं, कमाल करेंगे। हम लोग सब इंतज़ार में हैं इसको सुनने के। और ये जो नया बैंड है, नया ग्रुप है, इसमें खासियत ये है कि जो असली फोक म्यूज़िक हमारे देश का है
वो पेश किया जाएगा और सारी दुनिया में हम जाएंगे उसको पेश करेंगे। कि 7 years हो गए रहमती को एंड आई कम फॉर मेनी ऑफ देम एंड दे बीन अमेजिंग सच लवली आर्टिस्ट परफॉर्मिंग और कॉज इतना ब्यूटिफुल है एंड यू नो हेल्पिंग एवरी वन रियली विश देम ऑल द बेस्ट और रहमते बस सालों सालों चलते जाए। कुछ गाना आप डेडिकेट करना चाहेंगे? I would like to sing my song जो सबसे पहले मेरा रिलीज हुआ था। हो लाल मेरी पत रखियो बला झूले लालन सिंदड़ी दा सह बन दा सखी शाबाद कलंदर दमा दम मस्त कलंदर अली दम दम दे अंदर। हो लाल मेरी दो बार हिस्सा या तीन बार हिस्सा बन चुका हूँ, मेरा ये थर्ड ईयर है। और सौरभ जी मुझे, मैं परफॉर्म करूँ ना करूँ, मुझे फ़ोन ज़रूर आता है सौरभ जी का, जब भी रहमतें होता है या तो अंकित गाने के लिए आ जाएगा या अंकित सुनने के लिए आ जाएगा। तो ये मुझे बड़ा ही, मैं लकी मानता हूँ अपने आप को कि मुझे इस कॉज के लिए मुझे याद किया जाता है, सौरभ जी मुझे याद करते हैं। और यू नो ये मुझे पहले तो बिलीव नहीं हुआ था कि एकदम शुरुआत के बाद बताता हूँ आपको, मुझे लगा था कि ये सब ऐसे ही है, कौन करता है। लेकिन जब मैंने एक्चुअली जाना और मैंने अपने हाथ से चेक दिए आर्टिस्टों को, तो मुझे तो अनबिलीवेबल लगा। मैंने फ़ोन भी किया सौरभ जी, मैंने कहा सौरभ जी ऐसे कोई म्यूजिशियंस जो नहीं आ पा रहे हैं उनका क्या? तो उन्होंने बोला कि तुम मुझे बता दो, हम अलग से दे देंगे। तो मतलब ये थोड़ा सा मैजिक जैसा है, जादू जैसा है कि ऐसा होता है हर साल। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि मैं लकी मानता हूँ, मुझे यहाँ बुलाया जाता है और सौरभ जी को मैं ऑन द कैमरा बोल रहा हूँ, जब जब सौरभ जी यहाँ मुझे बुलाएंगे मैं हर साल आऊँगा। बस ऑडियंस को बोर नहीं होना चाहिए बस। तो जैसे कि ये कॉन्सेप्ट की बात है और मैं सौरभ जी को इसके बारे में पहले भी बोल चुका हूँ कि ऐसा बहुत रेयर होता है कि सेम जॉनर, मतलब जैसे हम, मैं गाता हूँ, शानदार गाते हैं, दबोन गाते हैं, हम लोग एक ही स्टेज पे आ रहे हैं, क्योंकि ऐसा शो तो होता नहीं है, तो सबके अलग अलग शोज होते हैं। ये मल्टी आर्टिस्ट है, एक ही जगह पर अपन जोगी बैंड है, सर के बारे में पता चला है आज परफॉर्मेंस होने वाली है, तो ये गुलदस्ता कह सकते हैं, अलग अलग फूल हैं और एक बहुत अच्छा सा गुलदस्ता बना। और आई एम श्योर, और इसकी लिटरली इसकी बातें पूरे शहर में हो रही हैं। मेरी जब परफॉर्मेंस होने आज होने वाली है, मेरी सोसाइटी में इसके पासेस मांगे जा रहे थे, मैंने मैसेज किया था कि मुझे पासेस चाहिए। और मुझे मेरे फ्रेंड्स आज, मेरे कहीं ना कहीं 6 से 7 लोग आए हुए हैं, सब बैठे हुए नीचे। तो ये भी बहुत अच्छी बात है कि रहमतें सबके घर पे जा रहा है, सबको पता चल रहा है कि रहमतें क्या है। सो ब्रिलियंट कॉन्सेप्ट है। हमारा भी रहमतें का एक परिवार बन गया है। यू नो आई मीन आई कांट डू ऑल दिस एट ऑल इफ यू रियली आस्क मी, इफ इट इज नॉट फॉर हिम हाउ डू आई डू दिस शो, टेल मी।
And here is a man who's giving me full hearted support. He's one phone call away and I tell him, you know, Ankit ji, ye karna hai. मुझे याद है जब सरोज जी ने फोन किया था कि ऐसा ऐसा है, रहमते हो रहा है इस बार, और ऐसा है वैसा, हम लोग और इधर उधर की बातें कर रहे थे, तो मुझे कौन कौन कर रहा है परफॉर्म, कहते तुम शान, मुझे पता ही नहीं था, मैंने कहा अच्छा अच्छा, कहा ओके डन. तो हमारा रिश्ता थोड़ा सा you know, so, and this is a feel for the music fraternity, jo actual charity hai, jo bahut genuinely ki ja rahi hai, jaise is baar Banda Chhatiya and couple of more people have been Santosh Anand ji ko de rahe hain class, jab charity jaati hai to which is that's how we all have got together. Yes, to kuch ek conclusion note pe kya kehna chahiye, conclusion yahi hai ki मतलब मेरी दिल से ये विश है, मेरे दिल से ये मनोकामना कह सकते हैं कि ये रहमतें और आमद होती रहे इस पर, और क्या बात, बड़े स्केल पे हो, और यू नो और लोग आए और लोग जुटें इसमें. हमारी इंडस्ट्री सब ऑफ कोर्स कर रही है, हम सब सौरभ जी के साथ हैं, और म्यूजिशियंस को देखते हैं जब, जिनको मैंने सुना हुआ है, जिनके गाने मैंने लिखे हुए सुने हुए हैं, म्यूजिशियंस मैं तो मैं अभी भी उन बहुत छोटा हूँ सबके सामने, और जब मैं देखता हूँ कि ऐसे लोगों की हेल्प हो रही है तो आई थिंक कहीं ना कहीं इमोशनल हो जाता हूँ एज अ म्यूजिशियन, क्योंकि म्यूज़िक इंडस्ट्री में आज मैं भी हूँ और मैं उन सबको सुन के देख के बड़ा हुआ हूँ. तो आप समझ सकते हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, जो कनेक्शन है ना ये बहुत इमोशनली है. और सौरभ जी जब मुझे याद है पिछली बार जब मैं था यहाँ पे, तो जब मैं दे रहा था तो सौरभ जी मेरे काम में बता रहे थे इन्होंने ये किया, अच्छा ये म्यूजिशियन ये है, ये वायलिनिस्ट है इन्होंने, तो मैं शॉक में था कि मैंने क्या बात करूँ सौरभ जी, सच में अच्छा ये गाना. तो आई मीन दिस इज देखने के लिए कुछ भी को पड़ी, बहुत बड़ी चीज़ है ये बहुत बड़ी चीज़ है. ये उनके दिल से पूछिए कि क्या लगता होगा उनको. Thank you so much. हमेशा जुड़ते रहते, ईच वन ऑन आर ओन, हम चैरिटी शोज या उस तरह की यू नो ऑनररी काम तो करते ही रहते हैं, लेकिन बहुत कम ऐसा मौका मिलता है कि जहां हमारे अपने कम्युनिटी के लिए, अपने फ्रेटर्निटी के लिए हम कुछ कर सकें. और ये एक ऑनर है उनके लिए, ट्रिब्यूट है उनके मेहनत, उनके काम, उनकी हुनर के नाम. और आई थिंक हर कलाकार को मोर देन एनीथिंग एल्स एक रिकग्निशन मिलना, क्योंकि ऐसा हो जाता है कि जैसे जैसे आपका काम धीरे धीरे कम होता रहता है, लोग कहीं ना कहीं एक गुमनामी में चले जाते हैं. तो बहुत ज़रूरी है कि उनकी उस गोल्डन एरा को फिर से रिविजिट करके, उसके बारे में कुछ बातें करके, उन्हें फिर से लोगों के सामने बुलाकर एक ऑनर करना. तो आई थिंक इट्स अ वेरी वेरी गुड जेस्ट, अ वेरी गुड थॉट. तो हम सब इसलिए इस चीज़ से जुड़ जाते हैं. जी. So, जी बिल्कुल, जैसे सर है, जी पूरा उनका जो मांगनियर जो इस तरह से उनका जलसा होता है तो मैंने देखा ही था, लेकिन इस बार ये जो फ्यूजन करने वाले हैं ये बहुत इंटरेस्टिंग है. और इन्हीं के ग्रुप के जो जस्सू हैं वो एक शो में मेरे मैं उनका तरह से मेंटर तो नहीं कह सकता, लेकिन जज रहा था, जहाँ जस्सू से तब से लगाव है और हर दूसरे दिन हमारी बातें होते रहती हैं. तो बहुत अच्छा लगता है सर से मिलना, सारे ग्रुप से मिलना, और जिस तरह से आप वो अपने स्टाइल में सारे अलग अलग गानों को अपने ढांचे में ले आते हैं, तो क्या कहने. सो आई एम वेरी एक्साइटेड, नॉट जस्ट अरुण जोगी टू लिसन टू अंकित, सेकंड टाइम सुन रहा हूँ, लेकिन फिर भी हमेशा मजा आता है, स्पेशली जब वो पहला नोट लगाकर कहाँ से इतनी लंबी सांस पकड़ के रख, आज इस बार भी करोगे सर, पता नहीं. एंड ऑफकोर्स हम दोनों में एक कॉमन बात ये है कि हम दोनों का फेवरेट गाना ललित जी का ही बनाया हुआ है चांद सिफारिश, तो इस बार हम तो दोनों मिलकर गाएंगे इस गाने को. एंड बहुत से गाने होते हैं जो
पसंद होते हैं. ऑफ कोर्स हर गाना सिंगर हर गाना नहीं गाता है, लेकिन एक स्टेज ऐसा जगह होती है जहाँ पे आप कुछ भी गा सकते हो. तो मुझे बुलाया जाए चाहे ना बुलाया जाए, मैं आके वो गाना गाने वाला हूँ. स्टेज पे देखिएगा आप सब. शादी आपका जो गाना है तो देखिए रहमतें की जैसे शान ने बताया कि खुशी की बात यह है कि अलग अलग कलाकार साथ में आ जाते हैं. अंकित अपना कितने अकेले शो करते होंगे, शान का तो हम जानते हैं कितनी बार टूर करते हैं अकेले ही कैपेबल ऑफ यू नो परफॉर्मिंग फॉर 3-3.5 hours. बट हियर ऑल ऑफ देम कमिंग टुगेदर एट टाइम्स इज़ अ वेरी रेयर ट्रीट. तो उसका एक मज़ा आता है. और वो ये तभी हो सकता है जब कोई कॉज अच्छा हो, कोई चैरिटी का हो जिसमें इनका दिल करे आके गाने का. तो आज वही दिन है. सौरभ जी के प्रोग्राम में हमेशा बेनिफिशियरी लोग होते हैं और उसके लिए वो काम भी हो जाता है. सुनने वालों को अलग अलग अच्छे अच्छे कलाकार एक साथ सुनने का मौका मिल जाता है. मेरे लिए तो ये खुशी की बात है कि अंकित भी मेरा गाना गा रहे हैं शान के साथ. तो मज़ा आएगा. मेरे लिए एक्सपीरियंस होगा कि दोनों मिलके क्या खिचड़ी पकती है जो मैंने पकाई थी. तो मज़ा जी. आज हमारे साथ सना भी है. सना मोहम्मद अजीज साहब की वालदा बेटी हैं. आपको भी सुनने का मौका है. शी इज गोइंग टू सिंग टुडे. आज शी इज लर्न फ्रॉम यार रहमान स्कूल ऑफ म्यूजिक. तो वेस्टर्न में उनका ज़्यादा रुचि है, लेकिन आज क्योंकि ट्रिब्यूट टू डैड शी विल बी सिंगिंग द कर्मा सॉन्ग. मोहम्मद अजीज जी ने हमारे लिए भी गाने गाए थे, मुझे याद है. बहुत अच्छे, बहुत ही बेहतरीन इंसान. कम से कम है बेटा, ठीक से बात कर. Deserved it and हमें बहुत ज़्यादा बुरा लगा कि कई सारे ऐसे ओकेशंस में उस तरह से उनको याद नहीं किया गया. इस मुद्दे को सुनो भाई ने कई बार उठाया है कि ऐसा क्यों नहीं हुआ, लेकिन इस बार जब रहमतें हो रहा था वी वेरी श्योर कि फिर एक बार हम ये गुस्ताखी ये गलती नहीं करेंगे. एंड वी मस्ट रिमेंबर नंबर वन सिंगर थे हमारे, तो उनको कभी भूलना नहीं चाहिए. देखिए जिसने भी लाइफ में काम एक कर लिया है उसको याद करना जो जूनियर्स हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उनको एक रिस्पेक्ट दें और एक जो उन्होंने काम किया उस काम को इज्जत दें. तो रहमतें में ये बात भी है कि उनको सराहा जाता है. अभी बहुत मुश्किल होगी. अलग सुर है इधर. चलिए मैं शुरू कर देता हूँ. आप मैं से मीरा सेना साकी से न पैमाने से दिल बहलता है मेरा आपके आ जाने से बहुत सहमी और बहुत शाय लड़की है. उसने मैंने कहा कि इतनी अच्छी आवाज़ सब सुने. आई एम श्योर अंकित आपने भी तैयारी किसी सॉलिड. एक बार ये बोल सकता.